अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, क्या हाल है? ठीक है इंशाअल्लाह, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। ये जद्दा की है जी अपना बर्ड्स मार्केट ऑलरवेज इशारा हाइल पे है। ये दिखाते हैं आपको अंदर से। 10 वो जो साथ नीचे बैठे उनके वाले एक पीस है 50 का कितने क्या दिल्ली खाली चली जाए दिल्ली आ रही नहीं वो कितने का एक पीस? 20 रियाल का पीस है, तो 10 रियाल का पीस है। ले दूंगा ना, सफर करो ना। ठीक है चूहे हाँ जी 600 रियाल आना था क्या ये ला जोड़ा जोड़ा चला 600 ना है 400 ये भी 600 रियाल का पेयर। 300 में पर पीस कितना बन गया पाकिस्तानी? 45,000 बन गया पाकिस्तान। 42,000। क्या भाई क्या तकलीफ जी बजीज है, इसका रेट है 100 रियाल का एक जोड़ा। पाकिस्तानी हो गया तकरीबन 8,000 का। कौन से लेने बेटी है दिल्ली लेनी है दिल्ली दादी है दादी है दिल्ली है क्या है दादी है दादी है अच्छा जो लगेगा ये दो बनेंगे ये तो जगह क्लिक करना क्या दो सबसे बाद कराया है चिड़ी तोड़ नहीं करनी छोटा बहुत करना करने तो है ना अपने कोर करने का बड़ा दूसरा हाँ जी इससे कुछ क्या ना चाहिए हाँ फैक्ट्री में ध्यान कुछ कितने हम अच्छा लगा हमारा नहीं कितना है 80 मान लो नहीं है 800 का हाँ 800 रियाल का 800 रियाल। मसला ना घर में आपका लेकिन छोड़ा जी जी तो जितने ऐसा बच्चा का सो गया हाँ ये
फिर मट्टी से देखो सब बता दिया। कितने बच्चे पूछो ना कितने देखते झूना कैसे हैं बर्ड? अच्छे हैं? क्या लेना है आपने? दो तोते लेने। ऊपर ना बिल्ली, क्या लेना है? कौन नहीं बोल रही। ये जी जोड़ा है अपना 1500 रियाल का, 80 और 40, 1,20,000। ये है 300 का पीस, 8 दिए 24,000 का एक पीस। ब्लू का जोड़ा है 1800 रियाल, 1,60,000। कुछ नहीं जो कुछ नहीं सबको जी पूछना ना इतना महंगा नहीं, ये महंगा है, वो महंगा है, ये महंगे सारे करना डेढ़ पैर था ना, ये पाकिस्तान 2.5 लाख रुपये में। ये ग्रे है जी 3,000 रियाल का, 8 या 24, 2,40,000। एक मतलब किंग साइज है लगनी, ये तो विश है ना।
बजट से क्या प्राइस है इसका कुछ कितने का रहा? वो यार भले लगा भंग जाता है भाई वो कुछ नहीं हो रहा घूम के देखो ना 2000 ये वाला 2000 यार ये वाला 2000 ये कौन सा लग रहा है वो लग रहा है नहीं ये लग रहा है 2000 रियाल का तो देखो ना पहाड़ी तोता 1,40,000 पाकिस्तानी। हेलो